अरे ये देखो बच्चों। अरे ये देखो। ये क्या? देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर कैसे मिट्टी में दबा हुआ है यहाँ पर। और इसके आगे तो दो दो फावले भी रखे हुए हैं। ये देखो। और देखो। अरे ऑटो ड्राइवर भी आया है यहाँ पर तो, अपना ऑटो लेकर के। अरे वाह। और देखो, ये देखो, ये कैसे अपनी ट्रैक्टर की ट्रॉली में सो रहा है। अरे वाह। और देखो, ये क्या? यह तो हल्क भाई भी हैं, अपना ट्रैक्टर लेकर के आए हैं। ये देखो। अरे वाह। अरे तुम इस ट्रैक्टर को कैसे निकालोगे? अरे भाई, हल्क भाई निकलवाएंगे। ओहो देखो बच्चों, हल्क भाई अपने ट्रैक्टर से इस वाले ट्रैक्टर को निकालेंगे। मजा आएगा बच्चों। ये देखो, इस वाले ट्रैक्टर को निकलवाना है। अरे देखो, तुम चिंता ना करो, हम तुम्हारे ट्रैक्टर को बाहर निकलवाएंगे। पहले बच्चों, फावले की मदद से हमको मिट्टी हटानी होगी। ये देखो। वाह। हमारा काम खत्म हुआ। ये देखो, इसको क्योंकि हमने मिट्टी को हटा दिया है यहाँ पर। ए हल्क, हेल्प मी। हेलो हल्क, हेल्प मी। ओहो देखो बच्चों, ये हल्क से मदद मांग रहे हैं। अरे अरे हल्क भाई, देखो, मदद मांग रहे हैं तुमसे। अरे हाँ, करता हूँ करता हूँ। ठीक है ठीक है। ओ देखो बच्चों, आप देखो बच्चों, हल्क भाई अपने ट्रैक्टर से इस वाले ट्रैक्टर को खींचेंगे और ये वाला ट्रैक्टर बाहर निकल जाएगा गड्ढे से। जो गड्ढे में फंसा है ना, चलो चलो। देखो, हल्क भाई की ट्रैक्टर का तार यहाँ लगा देंगी। बहुत बढ़िया। आप देखो, इस ट्रैक्टर को खींचा जाएगा। चलो हल्क भाई चलाओ। हाँ ठीक है चलाता हूँ। हटाते हैं थोड़ा थोड़ा मिट्टी और तभी निकलेगा वो ट्रैक्टर बाहर। ये देखो, बहुत बढ़िया। अब खींचो हल्क, अब निकल जाएगा। खींचो खींचो। ओके ओके, खींचता हूँ। ये देखो, हल्क मैंने अपने ट्रैक्टर से इस वाले ट्रैक्टर को बाहर निकाल दिया। वाह। देखो बच्चों, बाहर निकल गया ट्रैक्टर। जाओ जाओ हल्क भाई, तुम जा सकते हो। बहुत बढ़िया। और देखो, इस वाले ट्रैक्टर को जोड़ते हैं। अरे सीधे हो जाओ। बहुत बढ़िया। इसकी ट्रॉली को जोड़ेंगे। वाह। और ये ट्रैक्टर यहाँ से मिट्टी लेकर के जाएगा।